बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय चैनल। और आज हम बना रहे हैं मटन सिरी पाए। उम्मीद है कि ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। बहुत मज़ेदार और लजीज पाए बनते हैं। हम रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने पाए को प्रेशर कुक कर लिया है 45 मिनट। सिरी को प्रेशर कुक किया है 20 मिनट। हम पैन में ऑयल लेंगे। 5 अदद प्याज को गला कर हमने इसमें शामिल कर लिया है। अब हम प्याज़ों को ऑयल में फ्राई करेंगे। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। अब दोनों चीज़ों को अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। हमने इसमें हल्दी और साबुत गरम मसाला ऐड कर लिया है। जो हमने पाए गलाए थे वो इसमें ऐड करेंगे और सिरी को भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। करने के बाद अब हम इसमें मसाला जात ऐड करेंगे। 2 टेबलस्पून रेड मिर्च, हस्बे ज़रूरत नमक, वन टेबलस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून काली मिर्च। सब चीज़ों को मिक्स करेंगे और भूनेंगे। इसमें 2 अदद टमाटर का पेस्ट शामिल करेंगे। एक प्याली दही डालेंगे। इसमें 1 प्याली दही शामिल कर दिया। अब इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। पायों की यखनी हमने अलग कर ली थी। यखनी के डालने के बाद इसको हम 10 से 15 मिनट तक पकाएंगे। मज़ेदार से मटन पाए तैयार है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।